बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर किसी को छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं, एलर्जिक हो जाती है ना किसी को, कि बहुत ज़्यादा छींकों पे छींकें आती रहती हैं, एक साथ 4-4 5-5 छींकें आ जाती हैं, तो उसके लिए एक आसान सा अमल है कि सूरतुल कहफ जो 15वें पारे में आती है, उसकी जो पहली आयत है अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अन्ज़ला अला अब्दिल किताब, ये वाली आयत जो है, इसको पढ़ कर जो है 11 बार पढ़ कर किसी मीठी चीज़ के ऊपर दम करें और वो उसको खिलाएं, तो इंशाअल्लाह ताला इससे वो छींकें जो है ना, वो चीज़ ठीक हो जाएगी उसकी। पहली आयत को पढ़ना है आपने 11 बार पढ़ के, सूरतुल कहफ की पहली आयत को 11 दफ़ा पढ़ के किसी मीठी चीज़ के ऊपर उसको दम करें और वो खिला दें, तो इंशाअल्लाह ताला उसी चीज़ ठीक हो जाएगा। दूसरा अमल इससे रिलेटेड ये है कि अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हालिन, अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हालिन, इसका विर्द किया जाए। अगर जिसको छींकों की प्रॉब्लम हो कि बार बार छींकें आती है, तो इससे भी वो छींकें जो हैं वो आना बंद हो जाएंगी, ठीक हो जाएगी। और दूसरा ये कि सूरतुल फातिहा जो है उसको बार बार पढ़ा जाए, तो इंशाअल्लाह ताला उससे भी ये छींकें आना जो है वो बंद हो जाएंगी। तो 3 अमल बता दिए एक ही चीज़ के लिए, तो आप इसमें से कोई भी कर लें तो इंशाअल्लाह ताला उससे आपको फ़ायदा हो जाएगा।